हेलो व्यूअर्स, नमस्कार। आज मैं आपको एक नई सब्जी बताने जा रही हूँ। मुनगे की फली जो होती है उसके पत्ते की, वो किस तरह से बनाते हैं ये देखेंगे। ये देखिए, सहजन के फली के पत्ते, जो इसकी भाजी बनाएंगे आज हम। सहजन की फली होती है जो मुनगे की फली, उसके आज हम पत्ते बनाने जा रहे हैं भाजी। तो उस कैसे बनाएंगे ये देखेंगे। इसके लिए हमें क्या क्या सामग्री चाहिए। इस तरह से पत्ते होते हैं, इसको पूरे इस तरह से निकाल लें पत्तों को और धो लें अच्छे से 2-3 पानी में। और इसके लिए हमने टमाटर लिया है, एक प्याज लिया है, बारीक काट लिया है इस तरह से। और ये लहसुन कुटा हुआ 2-3 कली हैं। और नमक स्वाद अनुसार, क्योंकि भाजी जह जाती है थोड़ी सी हो जाती है, इसलिए नमक का ध्यान रखें। और ये मैंने 2 लाल मिर्ची और जीरा पाउडर, जीरा लिया है, सॉरी। और ये मैंने हल्दी पाउडर लिया है 1/4 चम्मच। और हरी मिर्ची इस्तेमाल कर रही हूँ, यहाँ लाल मिर्ची नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं हम। हरी मिर्ची इससे ही बनाएंगे, देखेंगे किस तरह से बनाएंगे। जैसे देखिए 2 टीस्पून मैंने ये तेल डाला है। अब हम इसमें जीरा तड़का लेंगे, गरम कर लिया है। जीरा और लाल मिर्ची तड़का लें। हरी मिर्ची डाल देंगे, हरी मिर्ची भी थोड़ी सौते कर लेंगे। और ये लहसुन भी डाल देंगे हम, लहसुन को भी थोड़ा सा भून लेंगे हल्का सा। प्याज को गुलाबी होने तक भूनेंगे, हल्का गुलाबी करें, ज़्यादा नहीं। कलर चेंज हो जाए इतना हमें भूनना है प्याज को। देखिए हल्की गुलाबी हो गया है। अब हम इसमें नमक और हल्दी डाल देंगे और इसमें टमाटर डाल देंगे। आप चाहें तो लाल मिर्ची डाल सकते हैं। इसको थोड़ा गलने तक पकाएंगे टमाटर को। तो देखिए टमाटर गल चुका है। अब हम भाजी डाल देंगे। तो हम थोड़ी देर ढक के पकाएंगे ताकि भाजी गल जाए। तो लीजिए भाजी तैयार है मुनगे की फली की। और इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। ये लीजिए सहजन की फली जो होती है उसके पत्ती की सब्जी बनाई है, वो तैयार है। खाएं, खिलाएं और मौज मनाएं।